नमस्कार दोस्तों, आज हम आए हैं एक वॉशिंग मशीन को देखने जो कि वीडियो को ऑन की है। ये हमारे विशाल भाई हैं जो कि अभी इसकी कटी हुई वायरिंग या जो चूहों ने काट दिए थे उसको रिपेयर किया है, कर रहे हैं अभी। और हमने मोटर को रिपेयर करवा के लगाया है और हमारा स्पिन टब भी एकदम बेहतरीन काम कर रहा है। ये रहा हमारा वॉश टब जो भी एकदम अच्छे से काम कर रहा है। और हमारे वॉशिंग मशीन में जितनी भी प्रॉब्लम थी सॉल्व हो चुकी है। बाय बाय।